दुनिया की 3 सबसे फास्टेस्ट बाइक जिनकी रफ्तार इतनी तेज है कि आप सोच भी नहीं सकते हो, और लास्ट वाली बाइक तो इतनी तेज है कि अगर यह किसी रोड पर अपने टॉप स्पीड पर चले ना तो इसे आप अच्छे से देख भी नहीं पाओगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप भी एक बाइक लवर हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। नंबर 3 पर आती है डुकाटी पैनिगाले V4R, जिसकी टॉप स्पीड है 335 किलोमीटर पर आवर, जो कि 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड मात्र 3.3 सेकंड्स में ही अचीव कर सकती है। नंबर 2 पर आती है कावासाकी निंजा H2R, जिसकी टॉप स्पीड है 400 किलोमीटर पर आवर, जो कि 0 से 100 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार मात्र 2.8 सेकंड्स में ही अचीव कर सकती है। अब लास्ट नंबर 1 पर आती है